गाइस वेलकम बैक माय चैनल लखनऊ वाली महीने की चैनल पे आप सभी का स्वागत है। सो गाइस कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगी आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स आज मैं एक वीडियो लेके आई हूँ यमिंग चैलेंज, जो कि बहुत सॉफ्ट और बहुत बढ़िया है। सबको बहुत बहुत जमाई आती है, नींद आती है। तो बस आज मैं वही चीज़ कैप्चर करने वाली हूँ वीडियोस में, जो कि आपने मेरे लाइफ में तो बहुत बार देखा होगा कि मुझे कितनी नींद आती है और कितनी जमाई आती है। तो मैंने सोचा क्यों नहीं आज कुछ फनी कर लेते हैं। इसका पार्ट 1 बनाया था, उसमें काफ़ी आप लोगों ने अच्छा सपोर्ट दिया, बट इतनी रिक्वेस्ट आ रही फिर से कि पार्ट 2 कब आ रहा का। 1 साल हो गए मेरे को वो वाला वीडियो बनाए हुए। तो आज मैं फिर से 1 साल बाद ये वीडियो बना रही हूँ यामिंग का, मीन्स जमाई का। तो देखते हैं आप लोगों को कुछ भी मतलब होता है ना कि अजीब सी चैलेंज होते हैं आपके, बड़े प्यारे भी होते हैं और बहुत फनी भी होते हैं, जो कि मुझे बहुत मजा आती है। तो चलो आज बनाते हैं यामिंग चैलेंज वीडियो। और प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दिया करो, आप लोग के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है, इसलिए मैं कल रात भर इतना काम किया है ना कि इतनी नींद आ रही है, इतनी नींद आ रही है कि मुझसे बैठा भी नहीं जा रहा है। हाँ हाँ, क्या मम्मी? नहीं, मेरे को नहीं आना। बहुत नींद आ रही है। नहीं मम्मी, सो नहीं रहे, बैठे थे। हाँ मम्मी बैठे हैं। हाँ क्या करना है? हाँ मम्मी। नहीं नहीं, सो नहीं रहे, नहीं नहीं सो नहीं रहे। मुझे बहुत ज्यादा नींद आ रही है, बैठने नहीं जा रहा। मेरे को सच में लग रहा है मैं चुपचाप सो जाऊं टेंशन सुन के। फ्रेंड्स सही बता रही हूँ, आलसी बहुत ज़्यादा हो रही है मेरे को। वीडियो बनाने के बाद में तो अच्छा लग रहा है मैं सच में सो जाऊँ।
सो फ्रेंड्स, उम्मीद करूँगी कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आप पता है अब मैं सच में सोने जा रही हूँ। वीडियो बनाते बनाते अब मेरे को नींद बहुत तेज आ रही है और मेरी आँखें बहुत देर दर्द हो रही हैं। अब वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लेना। अभी के लिए बाय।